नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी रेमेडी जिससे आप सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। आपको क्या करना है, 1 चम्मच गाय का घी लेना है, उसको आप मेल्ट कर दीजिए थोड़ा सा, और उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक, 2 चुटकी सेंधा नमक आप ऐड कर दीजिए, और साथ में ताली सादी चूर्ण जो मार्केट में ईजिली अवेलेबल है, उसमें 1 चम्मच ताली सादी चूर्ण को ऐड करके आप सुबह शाम अगर लगातार 15 से 20 दिन तक लेते हैं तो आपको सूखी खांसी में बहुत राहत मिलेगी। धन्यवाद।